नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल डिश टेक इन्फो में। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको ये जानकारी देने वाला हूँ कि अगर आपकी एलईडी टीवी अचानक से बंद हो गई और उसमें आवाज़ आ रही है, यानी साउंड उसमें पूरा आ रहा है, लेकिन उसमें चित्र नहीं दिखा रहा है, स्क्रीन उसकी काली हो गई है एकदम से। तो ऐसी जो प्रॉब्लम है कई बार टीवी में देखने को मिलती है, लेकिन आप कई बार समझते हैं कि शायद डिश की प्रॉब्लम है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। अगर आपकी एलईडी स्क्रीन पर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा, बिल्कुल काली स्क्रीन है और आवाज़ उसमें से आ रही है लगातार, तो आपकी जो एलईडी है दोस्तों, उसकी जो बैक लाइट होती है वो ख़राब होने के पूरे चांस हैं। तो आप इतना परेशान मत होइए, तो आप क्या कर सकते हैं, इस बैकलाइट को चेंज करा सकते हैं और आपकी एलईडी अच्छी तरह से काम करेगी। आपको टेक्नीशियन को तब बुलाना चाहिए अगर आपकी डिश चल रही है और आपका जो टीवी का स्क्रीन है, स्क्रीन आ रही है, स्क्रीन पर लिखा है नो सिग्नल या इस तरह की कोई और प्रॉब्लम है, तो तब आपको डिश के टेक्नीशियन को बुलाने की आवश्यकता है। बिल्कुल दिखाई रही है। तो देखिए दोस्तों, इस तरह की ये बैकलाइट एलईडी में लगी होती हैं, इस तरह की लाइटें लगी रहती हैं। यही लाइटें चेंज की जाती हैं। जब ये लाइटें सही तरीके से चेंज हो जाती है तो आपका टीवी बहुत अच्छे तरह से काम करता है। दोस्तों, ये जो लाइट होती है, एक लाइट भी इनमें ख़राब हो जाती है तो पूरी एलईडी जो है इनकी बंद हो जाती है और आपकी टीवी पर स्क्रीन पर कुछ नहीं दिखाई देता। अगर आप ध्यान से देखें तो आप मोबाइल की रोशनी से भी स्क्रीन पर अगर ध्यान से देखें तो आपको हल्का हल्का वहाँ पर चित्र दिखाई देगा। ठीक है दोस्तों, इस तरह की बैकलाइट आप अपनी टीवी की चेंज करा सकते हैं अगर आपकी टीवी में इस तरह की प्रॉब्लम है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।